Hello everyone, welcome to the Manula classes. In the session of daily news analysis, today is 8th of October 2024. I am Naresh Sharma, going to discuss with you the current affairs of the day. So first of all, we are going to have some questions based on the previous day session. So the first question is, how many Indian languages have recently been granted classical language status in 2024? Recently, this topic ko humne discuss kiya tha. बड़ा ही कोर टॉपिक है, इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, बिकॉज ये एक बड़ा हिस्टोरिकल मोमेंट है आफ्टर अराउंड मैनी ईयर्स, ठीक है, और किसी अदर लैंग्वेजेस को जो क्लासिकल लैंग्वेज का स्टेटस प्रोवाइड हुआ है. सो इस क्वेश्चन का आंसर मैं आपको यहाँ नहीं देने वाला हूँ, आप मुझे कमेंट्स में बताइए कि वॉट इज द करेक्ट आंसर. Which language is the first language to get the status of classical language? I hope इस क्वेश्चन का आंसर आप में से बहुत सारे बच्चों को पहले से पता होगा, बिकॉज लास्ट डे सेशन में हमने इसको डिस्कस किया था. सो इसका आंसर मैं आपको बता देता हूँ, तमिल. सो द करेक्ट आंसर इज तमिल. जो तमिल लैंग्वेज है, इंडिया की फर्स्ट क्लासिकल लैंग्वेज है जिसको ये क्लासिकल लैंग्वेज का स्टेटस मिला था. नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाउ मेनी लैंग्वेजेस इन इंडिया हैव द स्टेटस ऑफ क्लासिकल लैंग्वेज? इस क्वेश्चन का आंसर अगर आप बड़ी इजीली लगाएंगे तो प्रीवियस लैंग्वेजेस कितनी थी और रिसेंटली हाउ मेनी लैंग्वेज हैड बीन ग्रांटेड द स्टेटस ऑफ क्लासिकल लैंग्वेज, देन यू कैन मेक इट्स टोटल बाय दैट प्रीवियसली देयर वर सिक्स लैंग्वेजेस एंड नाउ फाइव मोर लैंग्वेजेस हैज बीन ग्रांटेड द स्टेटस ऑफ क्लासिकल लैंग्वेज. सो नाउ द टोटल इज 11. सो द 11 लैंग्वेज करंटली हैव द स्टेटस ऑफ क्लासिकल लैंग्वेज. नाउ वी आर गोइंग टू हैव नेक्स्ट क्वेश्चन. Which one of the following languages in India is not classical language in India? So you know, Tamil and Odia already are classical language. Telugu and Sanskrit are also. Kannada and Malayalam are also. So they become total six languages which already had the status of classical language. And recently, so ये जो three options हैं, ये तो हमारे पास में already incorrect हो गए. So the next that is incorrect is Konkani and Dogri. So these languages don't have the status of classical language in India. So the correct answer is D. Who granted the classical language status to new five languages? So किसने इसको grant किया? Ministry of Education, Linguistic Exports Committee, University Grants Commission. So the correct answer is Union Ministry. Means that is Union Cabinet. जो कैबिनेट होती है, that is the actual government in the parliamentary system. So cabinet ने इसको status provide किया है recently five new languages को as a classical languages. Which script is used to write Marathi? So Marathi को write करने के लिए कौन सी language means script का हम use करते हैं? That is Devanagari script. You know कि Devanagari script is one of the most ancient script and most of the Indian languages use its scripts or alphabets like Hindi, Sanskrit, Marathi, Rajasthani, Maithili and even more other languages also use the Devanagari script. Next we are going to have another question. What is the criteria for a language to be considered classical based on? So the actual criteria is what? So we can provide the classical language status, number of speakers, no. Geographical location, no. Economic factors, no. So the correct answer is criteria established by the Linguistic Experts Committee. So there is already an expert committee on languages which provides some criteria that based on that we can declare some language as a classical language. और ये जो expert committee होती है, linguistics expert committee, ये बहुत सारे criteria fix करती है, like ये antiquity हो, ancient literature हो, इसका prose में भी हो, poetry भी हो, है ना, तो उसके basis पर ये languages का status provide होता है. What are the benefits of classical languages status? तो क्या इसका benefit होगा? हमने last day session में discuss किया था. अगर उसका detail में आपको इसके answers को समझना है तो आप previous day session मेरा देख सकते हैं. Only international awards? No. Only what most of the times make the option incorrect. Only center of excellence? This is also incorrect. Various benefits including international awards, center of excellence. So this is the correct answer. So aap iska jyada detail mein discussion aapko chahiye to aap mera previous discussion dekh sakte hain. Which languages were already recognized as classical before Marathi, Bengali, Assamese, Pali and Prakrit? So
You can revise with the help of these options that Marathi, Bengali, Assamese, Pali or Prakrit, ये पांच languages हैं जिनको recently the status of classical language has been provided. So ये languages हैं. हाँ, इनसे पहले हमारे पास में कौन कौन सी लैंग्वेज थी, तो आपकी तमिल, संस्कृत, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम एंड उड़िया. दीज वर द ऑलरेडी एग्जिस्टिंग सिक्स लैंग्वेजेस विच ऑलरेडी हैड द स्टेटस ऑफ क्लासिकल लैंग्वेज इन इंडिया एंड फाइव लैंग्वेजेस नाउ हैव बीन एडेड इन द लिस्ट. सो दे बिकम टोटल 11 लैंग्वेजेस. हु एस्टैब्लिश्ड द क्राइटेरिया फॉर क्लासिकल लैंग्वेज स्टेटस, तो कौन इसके लिए जो क्राइटेरिया एस्टैब्लिश करता है, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, यूजीसी या पीएम? नो. सो जो लिंग्विस्टिक्स एक्सपर्ट कमेटी होती है ये क्राइटेरियाज को फिक्स करती है. नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज द टाइम पीरियड रिक्वायर्ड फॉर अ लैंग्वेज टू बी कंसीडर्ड क्लासिकल? सो एक्चुअली इसके लिए 15 से 2000 ईयर्स का उसका एक उसका हिस्टोरिकल पीरियड चेक किया जाता है. सो ऑप्शन सी इज करेक्ट. नेक्स्ट क्वेश्चन इज, व्हाट स्क्रिप्ट इज यूज्ड टू राइट पाली? तो पाली के लिए कौन सी लैंग्वेज यूज करते हैं? लास्ट डे सेशन में आल्सो आई डिस्कस दिस कि दैट ब्राह्मी, खारो, थाली, देयर आर मल्टीपल स्क्रिप्ट्स हैं. सो व्हिच आर यूज्ड इन पाली, इट इज बेस्ड ऑन द ज्योग्राफिकल लोकेशन ऑफ दैट कंट्री, बिकॉज पाली लैंग्वेज इज यूज्ड इन मल्टीपल कंट्रीज. और ये इसका बेसिस ये था कि जो बुद्धिज्म है जहां जहां पर ये एक्सटेंड हुआ वहां पर अपनी एक उनकी स्क्रिप्ट यूज हुई और पाली का ही एक एक्सटेंशन के फॉर्मेट में वहां पर डिफरेंट लैंग्वेजेस यूज होती हैं और उनकी स्क्रिप्ट जो है चेंज हो जाती है. सो दिस वाज द आंसर. नेक्स्ट, विच स्क्रिप्ट इज यूज टू राइट प्राकृत? तो प्राकृत के लिए कौन कौन सी लैंग्वेज स्क्रिप्ट यूज होती है? ब्राह्मी एंड खरोष्ठी. सो प्राकृत लैंग्वेज के लिए ब्राह्मी एंड खरोष्ठी स्क्रिप्ट का यूज किया जाता है. और प्राकृत लैंग्वेज आप सबको पता होगा कि किस रिलीजन के टेक्स्ट इसमें लिखे हुए हैं, ये क्या आप मेरे को आंसर में बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में कि प्राकृत लैंग्वेज को अगर हम रिलेट करें किसी रिलीजन के टेक्स्ट से, सो विच इज द रिलीजन के जिसके जो टेक्स्ट हैं उसका स्क्रिप्चर है, उसका लिटरेचर है, वो मोस्टली किस में लिखा हुआ है? प्राकृत में लिखा हुआ है. ठीक है, चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर जो कि आज के डिफरेंट टॉपिक्स हैं करंट अफेयर के लिए. पश्तून तहफूज मूवमेंट जो काफी टाइम से न्यूज में रही है, लास्ट ईयर भी थी, उससे पहले भी थी, और क्या है इसका कंटेक्स्ट, सो लेट्स अंडरस्टैंड. पाकिस्तान गवर्नमेंट ने रिसेंटली इस मूवमेंट को बैन कर दिया है और ये एक ग्रुप है जो कि एथनिक पश्तूनस वहां पर रहते हैं. और क्या कहा है पाकिस्तान गवर्नमेंट ने, कहा है कि इट्स अ थ्रेट टू नेशनल सिक्योरिटी. मींस पश्तून पीपल जो थे, जिनको पख्तून भी कहते हैं, पठान भी कहते हैं, ये अपनी मूवमेंट चला रहे थे अपने कुछ एथनिक राइट्स के लिए और नाउ पाकिस्तान गवर्नमेंट ने इसको बैन कर दिया है. तो आइए लेट्स हैव सम की पॉइंट्स रिगार्डिंग पश्तूनस. सो पश्तूनस आर ऑल्सो नोन एज पठान, इन्हीं को कहते हैं. पख्तून भी इनको कहते हैं, इन्हीं के नाम पर वहां पर एक प्रोविंस और एक रीजन भी जिसको हम पख्तूनख्वा भी बोल देते हैं. एथनिक ग्रुप है ये अपने आप में, पीपल फाउंड थ्रू आउट अफगानिस्तान एंड पाकिस्तान. सो मींस जो जॉइंट रीजन है, बॉर्डर रीजन है पाकिस्तान और अफगानिस्तान का, वहां की एक बड़ी ही डोमिनेंट कम्युनिटी है जिसको हम कई बार पठान बोलते हैं, पश्तून बोलते हैं, पख्तून बोलते हैं. सो उस रीजन में ये रहती है. अब ये पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच की जो डिवाइडिंग लाइन है, बॉर्डर लाइन है, उसको कहा जाता है ड्यूरंड लाइन, जो कि 19th सेंचुरी में ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इसको जो है डिफाइन किया था. और आज भी पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में ड्यूरंड लाइन को लेकर के बड़े कन्फ्लिक्ट हैं, है ना. यहाँ अगर आप इसको मैप में देखना चाहेंगे तो दिस इज द रीजन ऑफ अफगानिस्तान और दिस इज द रीजन ऑफ पाकिस्तान, और इसके बीच में ये जो लाइन है इसको मैं अगर आप थोड़ा सा चेंज करके आपको दिखाऊं, आई होप यू कैन आइडेंटिफाई दिस. दिस इज द लाइन, ये जो लाइन है इसको हम कहते हैं कौन सी लाइन? ड्यूरंड लाइन. अब जो पख्तून है वो आपको यहाँ देखने को मिलते हैं, आप यहाँ देख पा रहे होंगे ये जो रेड कलर जो मार्क आपको कर रहा है, तो पाकिस्तान में भी, अफगानिस्तान में भी, और अफगानिस्तान के भी डिफरेंट प्लेसेस पर यहाँ आप देख सकते हैं कि जो पश्तूनस हैं वो डोमिनेंट कम्युनिटी, अराउंड 40 से 50% पीपल अफगानिस्तान में आज भी पश्तूनस हैं, और मींस उन्हीं की गवर्नमेंट में भी काफी दबदबा है. सो ये लार्जेस्ट कम्युनिटी है अफगानिस्तान की. पश्तून आर यूनाइटेड प्राइमरली बाय अ कॉमन लैंग्वेज जिसका नाम है पश्तो, पश्तो लैंग्वेज. हालांकि वहां के कुछ लोग ऐसे भी हैं जो पारसी लैंग्वेज भी बोलते हैं, तो पारसी
लैंग्वेज और पश्तो लैंग्वेज कुछ कुछ कई मामलों में थोड़ी मिलती जुलती हैं, और पश्तो जो है अफगानिस्तान की क्या है, एक ऑफिशियल लैंग्वेज है। नेक्स्ट अगर हम बात करें, जनरली ये फारसी में भी बात कर लेते हैं, पर्शियन में जब इनको रिक्वायरमेंट होती है, तो बाकी तो ये पश्तो में ही बात करते हैं। इनकी कॉमन चीजों की अगर हम बात करें, तो जो पश्तून की सोसाइटी है वहां पर मींस ऐसे क्लांस में बची जो है डिवाइडेड है, बहुत सारी ट्राइब्स में डिवाइडेड है ये, वहां पर भी पैट्रियार्कल सिस्टम है, चीजें उनकी एक लीनियज में डिवाइडेड होती रहती हैं, ठीक है। ऑक्यूपेशन की अगर बात करें तो उसमें बहुत कम ट्रेड से जुड़े होते हैं, बाकी मोस्ट ऑफ द पीपल जो है एग्रीकल्चर से और एनिमल जो है जो लाइव स्टॉक से जो है कनेक्टेड रहते हैं, आइसोलेशन में इनकी फार्मिंग वगैरह होती है, तो उसके लिए इनको जाना जाता है। नेक्स्ट अब हम चलते हैं एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट पर, और वो एक टॉपिक है, दैट इज प्रोगेरिया डिजीज। सो ये जो प्रोगेरिया डिजीज है ये काफी टाइम से न्यूज में है ना। आप पहले तो इन बच्चों की फोटो देखिए, बच्चे हैं, बुजुर्ग हैं, क्या हैं, आप इनको देख करके बताइए। मोस्ट ऑफ द पीपल समटाइम्स दे कैन थिंक दैट अरे यार ये क्या है, ये तो कोई मींस किसी मूवी वूवी में बना हुआ कोई एनिमेटेड फिगर होगा। नहीं, ये जो आपको इमेजेस आप देख पा रहे हैं ये रियल इमेजेस हैं, रियल बच्चों की ही इमेजेस हैं, है ना। सो आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि बच्चों की शक्ल में बूढ़े लोग, या हम कह सकते हैं कि ओल्ड एज पीपल बट लुकिंग लाइक अ चाइल्ड एंड मिक्सअप फेस, मींस चाइल्ड और ओल्ड एज दोनों का मिक्सअप फेस हमको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। सो ये जो प्रोजेरिया डिजीज है ये एक ऐसा डिजीज है कि जो चाइल्डहुड के टाइम पर ही लोगों को ओल्ड एज बना देता है, और ये बहुत ही मींस एक्सट्रीमली रेयर केस है। अब ये न्यूज में क्यों आया कि एक सैमी बसो नाम का एक व्यक्ति, जो कि अभी तक इस डिजीज से जितने भी लोग जिनको भी ये डिजीज था वो मोस्टली 20 इयर्स के आसपास ही जीवित रह पाते हैं, लाइव रह पाते हैं, बट ये पर्सन 28 इयर्स तक जीवित रहेगा, मींस ये अपने आप में वर्ल्ड रिकॉर्ड बन गया कि किसी को अगर प्रोजेरिया डिजीज है तो वो इतने इयर्स तक कैसे जीवित रह गया। इस डिजीज को मोस्टली हम इस नाम से भी जानते हैं जिसका नाम है हचिंसन सिंड्रोम या हचिंसन गिलफोर्ड प्रोजेरिया सिंड्रोम, ये उसका फुल नेम है, इस नाम से हम जानते हैं। एक्सट्रीमली रेयर होता है, प्रोग्रेसिव जेनेटिक डिसऑर्डर होता है, ठीक है, धीरे धीरे प्रोग्रेस करता है। क्या काम है इसका, चिल्ड्रन टू एज रैपिडली, इट कॉजेज चिल्ड्रन टू एज रैपिडली, मींस छोटे बच्चों को इतनी जल्दी ये ओल्ड एज बना देता है, उनको बुजुर्ग बना देता है कि जिसका कोई अंदाजा नहीं लगा सकता। अ टाइनी जेनेटिक म्यूटेशन कॉजेज द डिजीज। अब जो हमारा जो जेनेटिक हमारा जो जीन्स होते हैं उनमें जरा सी भी छोटी सी भी कोई चेंज ऐसा आ जाता है और उसकी वजह से इसमें ये सारा का सारा चेंज हो जाता है कि बच्चे बचपन में ही बूढ़े हो जाते हैं। तो इट इज रिपोर्टेड मींस किसी 40 लाख पीपल में किसी एक पर्सन को होता है ये पूरे वर्ल्ड में। देखो आप कितना जो ये एक्सट्रीमली जो रेयर है, और किसमें होता है, ये न्यू बॉर्न में होता है। जब बच्चे जन्म लेते हैं उस समय तो देखने में तो लगता है कि वो मींस बिल्कुल नॉर्मल है, लेकिन जैसे जैसे उनकी थोड़ी सी एज होना स्टार्ट होती है, मींस 1 ईयर 2 ईयर, उसमें आकर के देखने को लग जाता है उनका जो अपीयरेंस होना स्टार्ट हो जाता है इस प्रोजेरिया डिजीज का। और कई बार तो बच्चे मींस 15 ईयर्स की एज में ही ऐसे लगते हैं जैसे कि वो 65-70 ईयर्स के हैं, उस लेवल पर वो बच्चे पहुंच जाते हैं, और देयर ग्रोथ रेट स्लोज, उनकी ग्रोथ रेट रुक जाती है, हाइट वगैरह सब उनकी रुक जाती है, डोंट गेन वेट, उनका वेट वगैरह जो है इंक्रीज नहीं होता है। लेकिन हाँ एक चीज इसमें बहुत अच्छी है जिसको हम कह सकते हैं कि बच्चे का जो इंटेलिजेंस है और उसका जो ब्रेन है उसका डेवलपमेंट नहीं रुकता है, मींस ब्रेन पर उसके चाइल्ड के ब्रेन डेवलपमेंट पर कोई मींस नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं होता है, बस होता क्या है रैपिड एजिंग, रैपिड एजिंग हो जाती है और जिससे कि डिस्टिंक्ट फिजिकल करेक्टरिस्टिक्स उनकी दिखना हमको स्टार्ट हो जाती है। मींस उस स्मॉल एज में ही, उस बहुत छोटी सी एज में ही क्या होगा, जो काम पीपल को ओल्ड एज में होते हैं वो यहाँ पर हमको देखने को मिल जाते हैं, लाइक हेयर लॉस हो गया, प्रोमिनेंट आईज हो गई, एजेड रिंकल्ड स्किन हो गई, या थिन बीक्ड नोज हो गई, डिस्प्रोपोर्शनेटली स्मॉल फेस हो गया कंपेयर टू द हेड साइज, मींस शेर काफी बड़ा होगा लेकिन फेस बहुत पतला सा हो जाएगा, छोटा सा हो जाएगा, लॉस ऑफ फैट अंडर द स्किन, के अंदर जो है फैट है वो सारा खत्म होना स्टार्ट हो जाता है। तो जो काम मींस जो ओल्ड एज में होते हैं वो अपीयरेंस हमें इसमें बच्चों में ही देखने को मिल जाता है। अ चिल्ड्रन विद प्रोजेरिया गेट्स ओल्डर, दे गेट डिजीज
यू वुड एक्सपेक्ट टू सी इन पीपल एज 50 एंड ओल्डर, मींस बच्चों में वो डिजीज, वो जो करेक्टरिस्टिक्स हैं वो शो हो जाती है जो कि 50 या उससे ज्यादा की एज में होती है. तो कंडीशन इज ऑलवेज फीटल, मींस अब एक बात इसकी जो इम्पोर्टेंट वो ये है कि मोस्ट ऑफ द केसेस में, और मैं कहूँ कि अराउंड 100% केसेस में, इसमें अल्टीमेट रिजल्ट होता है उसकी डेथ. तो इसमें अभी तक कोई बच नहीं पाता है, इसलिए ये डिजीज अपने आप में बहुत ही ज्यादा डेंजरस इसको हम कह सकते हैं. एवरेज लाइफ एक्सपेक्टेंसी की अगर बात करें तो 15 ईयर्स होती है, मींस 15 ईयर्स में ही बच्चा जो है बूढ़ा होकर के उसकी डेथ हो जाती है. और कुछ एक्स्ट्रा कंडीशन की हम बात करें तो कंडीशन में डाई यंगर, और भी उससे पहले उनकी डेथ हो सकती है. कुछ लोग थोड़ा सा और ज्यादा लॉन्ग टाइम तक जी सकते हैं, और मोस्टली 20 के आसपास में उनकी डेथ हो जाती है. अभी तक इसकी क्योर पर अगर हम बात करें, क्या इसका कोई इलाज नहीं है क्या, इसका कोई मींस ट्रीटमेंट नहीं है क्या, तो देखो देयर इज नो क्योर फॉर प्रोजेरिया. अभी तक इसके लिए कोई मेडिसिन नहीं है. अ ड्रग कॉल्ड लोनाफर्निब ये बनाई गई थी, हैज बीन, जिसने थोड़ा थोड़ा सा काम लोगों पर किया कि ये जो मींस और जो स्पीड होती है किसी पर्सन को, किसी बच्चे को ओल्ड एज बनाने की, ठीक है, तो उसकी स्पीड को थोड़ा सा ये स्लो कर देती है, जिसका नाम है लोनाफर्निब. लेकिन अल्टीमेटली डेथ तो इसमें निश्चित है और बहुत ही जल्दी. और तो देखो अभी तक की हम बात करें तो 28 की जो एज है वो मैक्सिमम अगर कोई पर्सन इससे जिंदा रह पाया है तो इस प्रोजेरिया डिजीज में, ये जो 28 की एज तक अभी तक कोई जीवित रह पाया है, अदरवाइज इसमें उससे पहले ही डेथ हो जाती है. So we have covered two topics for today and we will meet again with another topics. So I hope कि आपको इसमें से बहुत सारी चीजें समझ में आई होंगी, main points. So कल फिर मिलते हैं नए session में, नए जो है new topics के साथ में. तब तक के लिए bye bye, take care.